So today I'm going to start again with Russian Revolution. Yesterday we have done this chapter. Again, I'm going to revise this chapter, Russian Revolution. In this chapter, you have read about three revolts. Revolt of, now learn this chapter. Aapko taaki is chapter mein koi problem na rahe. Listen carefully and learn side by side. First of all, in this chapter, you have read about three revolts. Revolt of 1917 February and then 1917 October. So these three revolts you have read in this chapter. First of all, koi bhi revolt aaye, causes and impacts can be asked. So learn first of all these three revolts. Ye revolts karne se aapko kafi had tak ye lesson clear ho jayega. First is revolt of 1905. Now learn it. Causes, aap causes mein bata sakte ho. Autocratic rule. Autocratic rule ek to aapko yaad rakhna hai. Nicholas Tsar. Nicholas II, Tsar Nicholas II, name of the Tsar Nicholas II, learn it. So he was Tsar and there was autocratic rule. First of all, the Tsar came under no development in Russia. It was backward country. So aap keh sakte ho, and his partner Tsarina, she was not good partner. Always misguided Tsar while taking decisions. And only rich were consulted for administrative work. So in this way, there was autocratic rule and people were not happy with such type of rule. People of Russia, they were not happy with such type of rule. Tabhi protest hote hain, agar koi log public khush nahi hogi ruler se, tabhi protest hote hain. First, so you can write about autocratic rule. Then, poor condition of workers. Russia mein, kyunki industrialization nahi aaya tha, late aaya. Mostly industries were set up by foreigners. So workers' ki condition was very poor. Workers were given less wages and their working hours were more. Poor condition of workers lived, had to live in dormitories. You know what's dormitories, sab aapko pata hai, theek hai? Next, aap keh sakte ho ki socialism bhi spread hui ja raha tha. In Europe, socialism was spreading and from Europe it was coming to Russia. So रशिया में सोशलिज्म भी स्प्रेड हो रहा था. देयर वर वॉर्स बिटवीन कैपिटलिस्ट एंड सोशलिस्ट. जो लोग थे दे वांटेड दैट प्रॉपर्टी. लैंड जो रिच लैंडलॉर्ड्स थे उनकी लैंड जो थी वो पुअर पीजेंट्स जो थे दे डिमांडेड दैट देयर प्रॉपर्टी शुड बी डिवाइडेड अमंग पुअर पीजेंट्स. तो ऐसी वाली थिंकिंग लोगों की बन रही थी. कैपिटलिस्ट सोशलिस्ट आपस में लड़ी जा रहे थे. तो ड्यू टू दिस रीजन देयर वॉज रिवोल्ट. मोस्टली यहाँ पे रिवोल्ट जो है दैट वाज डन बाय वर्कर्स. वर्कर्स ने रिवोल्ट किया. फिर आप बता सकते हो रूसो जापानीज वार. रशिया एंड जापान में वार हुई थी उन दिनों. एंड इन दिस वार रशिया गॉट डिफीटेड फ्रॉम द स्मॉल कंट्री ऑफ जापान. अब एक छोटी सी कंट्री से हार जाना वाज नॉट इन द फेवर ऑफ रशिया. इट वॉज अगेंस्ट द प्रेस्टीज ऑफ रशिया. पीपल हेल्ड ज़ार रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस. तो उन्होंने इस बात के लिए भी कहा कि जो हमारी इंसल्ट हुई है ना इसके लिए भी कौन रेस्पॉन्सिबल है? ज़ार. सो ड्यू टू दीज रीजन अब लोग फेड अप हो रहे थे ज़ार से. एंड इमीडिएट कॉज बना ब्लडी संडे इवेंट. ब्लडी संडे ऐसा क्या हुआ? संडे था तो वर्कर्स वर गोइंग टूवर्ड्स विंटर पैलेस. विंटर पैलेस आपको याद रखना है ज़ार के पैलेस का नेम है. विंटर में ही पेपर होने हैं आपके तो विंटर सीजन इज गोइंग ऑन. तो ज़ार के पैलेस का नाम भी विंटर. तो विंटर पैलेस की तरफ लोग जा रहे थे टू टेल देयर वर्कर्स. प्रोसेशन ऑफ वर्कर वाज गोइंग टुवर्ड्स विंटर पैलेस अंडर फादर गिपन GAPON टू टेल देयर प्रॉब्लम्स टू डिस्कस देयर प्रॉब्लम्स विद ज़ार. अब वो तो पीसफुल वे से जा रहे थे बट ज़ार ऑर्डर्ड द आर्मी टू फायर ऑन वर्कर्स. अब ये उसने गलती की. उसने उसको नहीं ऑर्डर करना चाहिए था कि वर्कर्स पे फायरिंग करो. ही ऑर्डर उसने ऑर्डर किया कि फायर ऑन वर्कर्स. 100 वर्कर्स लॉस्ट देयर लाइफ. 300 गॉट इंजर्ड. एंड ड्यू टू दिस पीपल टर्न्ड अगेंस्ट ज़ार. एंड दिस इवेंट
इन रशियन हिस्ट्री केम टू बी नोन एज ब्लडी संडे, क्योंकि संडे था तो इस इवेंट को कहा गया ब्लडी संडे, एंड दिस बिकेम द मेन रीजन फॉर द रिवोल्ट ऑफ 1905। अब ये सारे मैंने कॉजेज बोले हैं, ठीक है। अगर आपको इस वे से नहीं लर्न करने, हर एक बच्चे की लर्निंग पावर इज नॉट सेम, तो यू कैन राइट लाइक दिस, देयर वाज ऑटोक्रेटिक रूल इन रशिया, पीपल वर नॉट हैप्पी विद सच टाइप ऑफ रूल, दे वांटेड टू गेट फ्रीडम फ्रॉम दिस टाइप ऑफ रूल, फिर कंडीशन ऑफ वर्कर वॉज वेरी पुअर, दे वर नॉट गिवन प्रॉपर वेजेस फॉर देयर वर्क। फिर आप बता सकते हो कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन केम लेट इन रशिया, रशिया वॉज बैकवर्ड कंट्री, सारे रीजन आप इकट्ठे करते जाओगे, मीन्स आप सिंपल पॉइंट्स लिख रहे हो। फिर आप बता सकते हो रूसो जापानीज वार हुई, रशिया गॉट डिफीटेड एंड पीपल हेल्ड्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस, तो ये सब। सोशलिज्म वाज आल्सो स्प्रेडिंग इन रशिया एंड ब्लडी संडे इवेंट में बिकेम द मेन रीजन फॉर दिस रिवोल्ट। तो आप इस वे से भी, इन विच मैनी वर्कर्स लॉस योर लाइफ, यू कैन राइट सिंपल पॉइंट्स लाइक दिस, मीन्स बोल लिख भी सब कुछ दिया बट वो मिक्स अब आपने लिख दिया सारा, जिसमें आप तब भी आपके नंबर नहीं कटेंगे, डिपेंड अपॉन योर विश कि आपने कैसा करना है। वैसे अगर पैराग्राफ लिख के पॉइंट लिखते हो उसे एक्सप्लेन करते हैं तो वो बच्चे का गुड इम्पैक्ट पड़ता है चक्कर के ऊपर। नेक्स्ट इज इम्पैक्ट्स। अब इस रिवोल्ट के इम्पैक्ट्स क्या पड़े, 1905 रिवोल्ट, अब इसका इम्पैक्ट क्या होगा, इतना सब कुछ हुआ तो देयर वर स्ट्राइक्स इन होल रशिया, तो यूनिवर्सिटी स्कूल्स कॉलेजेस सब बंद थे, एंड फिर आप कह सकते हो देयर वॉज वायलेंस, वायलेंस भी हुई, लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे हर जगह, एंड दे डिमांडेड द क्रिएशन ऑफ डूमा, लोग चाहते थे कि डूमा क्रिएट हो जाए, पार्लियामेंट, डूमा यू नो इट वेरी वेल, रशियन पार्लियामेंट, पीपल वॉन्टेड द क्रिएशन ऑफ डूमा, जार एग्रीड, ही क्रिएटेड डूमा, क्योंकि उसने पीस मेंटेन करनी थी, उसका फर्स्ट एस टाइम, इस टाइम उसको लग रहा था कि पीस मेंटेन हो जाएगी, बाद में देखा जाएगा, तो ही क्रिएटेड डूमा, उसने डूमा क्रिएट कर दी, लोग शांत हो गए, पीस मेंटेन हो गई हर जगह, एंड अब जार को लगा कि उसकी पावर्स कम हो चुकी हैं, बिकॉज पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वाज सेट अप इन रशिया एंड जार वाज नॉट हैप्पी विद दिस टाइप ऑफ गवर्नमेंट, बिकॉज हिज पावर गॉट लिमिटेड एंड ही डिडंट वांट द लिमिट हिज लिमिटेड पावर, ही डिडंट वांट द रिडक्शन ऑफ हिज पावर, सो दैट्स व्हाई ही सस्पेंडेड डूमा आफ्टर 75 डेज। उसने आफ्टर 75 डेज ये पार्लियामेंट जो थी, डूमा जो थी, उसे सस्पेंड किया। पीपल टर्न अगेंस्ट जार, लोग दोबारा उसके अगेंस्ट हुए, बट दिस टाइम जार ने एक तो सबको क्रश कर दिया था, बिकॉज उसने सब तरह की पार्टीज रशिया में बैन कर दी थी, अब सिर्फ वहां पे कोई पार्टी को, हर एक को इलीगल डिक्लेयर कर दिया जाता था रशिया में, तो इस वजह से लोगों को टाइम भी लगा दोबारा दूसरा प्रोटेस्ट करने में, और दिस रिवोल्ट बिकेम द ड्रेस रिहर्सल फॉर अदर टू रिवोल्ट, तो ये एक ड्रेस रिहर्सल बन के रह गया, क्योंकि जार ने सारी पार्टीज वहां पे बैन कर दी थी कि रशिया में कोई भी लोग पार्टीज नहीं बनाएंगे, अगर पार्टीज नहीं होंगी, एसोसिएशंस नहीं होंगी, तो प्रोटेस्ट भी नहीं होंगे, तो इस वजह से, तो आप कह सकते हो कि दिस रिवोल्ट बिकेम द ड्रेस रिहर्सल फॉर अदर टू रिवोल्ट्स, एक तो ये। अब नेक्स्ट आ गया, इतने सालों में अब हुआ क्या रशिया में, अब आ गई फर्स्ट वर्ल्ड वार। फर्स्ट वर्ल्ड वार का आपको लर्न रखना है ईयर्स 1914 टू 1918, ये आपको 10th तक लर्न रखना है। फर्स्ट वर्ल्ड वार हेल्ड इन 1914, एंडेड इन 1918, एंड दिस वार वाज हेल्ड बिटवीन, अब ये वार किस किस में हुई, अलाइड एंड सेंट्रल पावर्स, आप एक्सेस भी कह सकते हो अलाइड एंड सेंट्रल पावर्स। अलाइड पावर्स यू हैव टू लर्न यूके फ्रांस रशिया यूएसए, यूके फ्रांस रशिया यूएसए, लास्ट वाली दोनों कंट्रीज रशिया यूएसए ने पूरी वार नहीं लड़ी, क्योंकि रशिया तो क्विट कर गया था 1917, लेनिन ने ही बार किया था रशिया को, जब रशिया बाहर हुआ तो विच कंट्री एंटर्ड यूएसए, तो यूके फ्रांस रशिया एंड यूएसए ये वाली कंट्रीज थी, तो ये वार स्टार्ट हुई। इस वार में आप कह सकते हो कि रशिया जो था वो इतनी अच्छी पोजीशन पे नहीं था, बिकॉज मैंने अभी बताया कि रशिया वाज बैकवर्ड कंट्री इन दोज डेज, अंडर जार इट वाज बैकवर्ड कंट्री, एक तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ही नहीं आया था, नेक्स्ट नो मॉडर्न वेपन्स वर देयर इन रशिया, रशिया में वेपन्स भी नहीं थे उनके पास मॉडर्न, नो आर्मी, ना तो सोल्जर्स थे, ऐसा कुछ भी नहीं था उनके पास, तो जार पार्टिसिपेटेड इन दिस वॉर बिकॉज ही वॉज मिसगाइडेड बाय सरीना,
अब जरीना किसके अंडर थी? जरीना वाज अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ रास्पुतिन। नो, हु वाज रास्पुतिन? ही वाज रशियन मॉन्क। ये एक मॉन्क था जो कि जरीना को मिस गाइड करता होता था और जरीना फोर्स हर टू डू व्हाट एवर रास्पुतिन टोल्ड हर। तो रास्पुतिन ने कहीं ना कहीं से बोला था कि अगर जार फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में पार्ट लेगा तो उसकी पावर जो है वो इंटरनेशनल लेवल तक वो पॉपुलर हो जाएगा। तो जरीना फोर्स जार टू पार्टिसिपेट इन दिस वॉर। जार पार्टिसिपेटेड विदाउट हैविंग सोल्जर्स, विदाउट हैविंग मॉडर्न वेपन्स, ही पार्टिसिपेटेड दिस वॉर। अब पार्टिसिपेट किया तो सोल्जर्स चाहिए थे, तो दैट्स वाई ही फोर्स्ड, ही फॉलोड फोर्स रिक्रूटमेंट। अब ये वर्ड आपको टेंथ तक नहीं भूलना, फोर्स रिक्रूटमेंट होता क्या है? When, जब कोई रूलर अपने वर्कर्स एंड पीजेंट्स को फोर्स कर दे कि वो रशिया आर्मी को ज्वाइन करें। यहाँ पे तो हम रशिया की बात कर रहे हैं ना। पेपर में अगर क्वेश्चन पूछा जाए व्हाट डू यू मीन बाय फोर्स रिक्रूटमेंट, तो यहाँ पे आपको कंट्री नहीं फिर मेंशन करनी होती, तो फिर जनरल आंसर देना होता है व्हेन रूलर फोर्स पीजेंट्स एंड वर्कर्स टू ज्वाइन द आर्मी। जब कोई भी रूलर अपने पीजेंट्स एंड वर्कर्स को आर्मी ज्वाइन करने के लिए फोर्स करे, दैट इज नोन एज फोर्स रिक्रूटमेंट। क्योंकि ये नेपोलियन ने भी फॉलो किया था, यू नो इट वेरी वेल, फ्रांस में नेपोलियन ने भी फोर्स रिक्रूट, तो इसलिए हम इसको रशिया नाम नहीं देंगे। ये तो कोई भी फॉलो, ये तो ब्रिटिश ने इंडिया में फॉलो किया था फोर्स रिक्रूटमेंट। ब्रिटिश ने इंडियंस को जबरदस्ती सोल्जर्स बनाया था, पीजेंट्स एंड वर्कर्स ही वार लड़ने गए थे इंडिया के, तो कोई भी फोर्स फॉलो कर सकता है। तो आपने इसका जनरल जनरल पूछा तो जनरल आंसर देना है व्हेन रूलर फोर्स द पीजेंट्स एंड वर्कर्स टू ज्वाइन द आर्मी। तो उसके पास आर्मी नहीं होती तो इन लोगों को आर्मी बनाते हैं। तो जार ने यही फॉलो किया, ही फोर्स पीजेंट्स एंड वर्कर्स टू ज्वाइन आर्मी। अब पीजेंट्स एंड वर्कर्स जो होते हैं उन्हें लड़ना तो आएगा ही नहीं, उन्हें कौन सा ट्रेनिंग मिली हुई है, दैट्स वाई। अब हम कहेंगे कि मैनी पीपल लॉस्ट देयर लाइफ, तो कितने लोग मरे, कितने रिफ्यूजी हो गए रशिया में, मैनी गॉट इंजर्ड, तो ये सब कुछ हुआ। तो और साथ में रशिया में पीजेंट्स जो थे वो तो वार लड़ने गए थे, तो देयर वर नो पीजेंट्स इन द फील्ड्स, तो फूड ग्रेन्स की शॉर्टेज हुई इन रशिया, देयर वॉज शॉर्टेज ऑफ फूड ग्रेन्स बिकॉज पीजेंट्स वेंट टू फाइट वार। और जो थोड़े बहुत ग्रो भी होते थे, सार फर्स्ट ही गेव फर्स्ट प्रेफरेंस टू द आर्मी, ही डिड नॉट बॉदर अबाउट द कॉमन पीपल कि उनको फूड ग्रेन्स मिल रहे हैं नहीं मिल रहे। मैनी पीपल डाइड ड्यू टू स्टारवेशन, भूखमरी से भी लोग मरे थे क्योंकि वहां पे फूड ग्रेन्स ही नहीं थे। And he sent all the food grains to feed his army. वो food grains किसको भेजता था? Army को। उसने common लोगों के बारे में बिल्कुल bother ही नहीं किया। Next, industries in Russia shut down. अब रशिया में industries भी बंद हो रही थी। क्यों बंद हो रही थी? Because workers went to fight war. तो ये सब कुछ रशिया में हुआ। और साथ में हम कहेंगे कि foreigners, ऐसी countries जिसमें problems चल रही हैं और वहाँ पे कोई भी investment नहीं करेगा, तो फॉरनर्स स्टॉप्ड इन्वेस्टिंग मनी इन रशिया। तो डेवलपमेंट जो थी कहीं ना कहीं रशिया में रुक गई ड्यू टू फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। तो इन दिस वे ज़ार बिकेम अनपॉपुलर अमंग द पीपल ऑफ रशिया। वैसे ही अनपॉपुलर हो गया था ड्यूरिंग द रिवोल्ट ऑफ 1905। तो अब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने तो उसे और ज्यादा अनपॉपुलर कर दिया, लोग तो उसे वैसे ही लाइक नहीं करते थे, तो ही बिकेम अनपॉपुलर, इस वजह से वो अनपॉपुलर हो गया। रिवोल्ट हुआ 1917 फेब में, फिर वही रीजन, वही ऑटोक्रेटिक रूल क्योंकि अभी तो जार पावर में है, फिर सोशलिज्म, पुअर कंडीशन ऑफ वर्कर्स, सब कुछ हो रहा है। अब कॉज एक और बन गया नया, फर्स्ट वर्ल्ड वार। यहाँ पे आप शॉर्ट में लिखोगे फर्स्ट वर्ल्ड वार, और फिर आप बताओगे कि साथ में एक और एक इंसिडेंट हो गया, वुमेन वर्कर को कहीं ना कहीं एक फैक्ट्री से निकाल दिया गया, उसकी फेवर में 50 फैक्ट्रीज में स्ट्राइक हुई। एंड वर्कर्स जो थे इस बार वो चुप नहीं बैठे, दे क्रॉस रिवर नेवा NEVA, और इस बार उन्होंने अटैक किए रशियन ऑफिशियल्स के घरों पे। अगेन जार सेंट आर्मी, सोल्जर्स भेजे। अब दिस टाइम जो सोल्जर्स थी ना, उन्होंने वर्कर्स के कुछ सोल्जर्स, सम ऑफ द सोल्जर्स दे ज्वाइंट देयर हैंड्स विद वर्कर्स, तो इस वजह से स्ट्राइकिंग वर्कर्स एंड सोल्जर्स जो मिल गए, दे वेंट टू सी जार ऑन द नेक्स्ट डे। कहाँ गए? पेट्रोग्राड सोवियत, पेट्रोग्राड सोवियत वेयर डूमा मेट, जहां पे डूमा की मीटिंग होती थी, ये लोग वहां चले गए टू सी द जार। अब जार को इन्होंने एडवाइस किया, दे एडवाइज्ड जार टू गिव अप हिज थ्रोन। अब जार एग्री हो गया, ही एग्री एंड ही गेव अप हिज
तो जैसे उसने अपना थ्रोन छोड़ा तो इससे हम कहेंगे जारिस्ट ऑटोक्रेसी कोलैप्स्ड, विद दिस जारिस्ट ऑटोक्रेसी कोलैप्स्ड। पेपर में क्वेश्चन आ जाए व्हाई जारिस्ट ऑटोक्रेसी, यहाँ जारिस्ट ऑटोक्रेसी कोलैप्स्ड, तो आपको इसमें मेन जो आंसर है ना दैट इज अबाउट स्ट्राइक इन 50 फैक्ट्रीज है, वो मेन आंसर है यहाँ पे। वैसे तो आप कितने ही रीजन बताओगे जारिस्ट ऑटोक्रेसी कोलैप्स्ड, बिकॉज रशिया बैकवर्ड कंट्री थी, डेवलपमेंट नहीं हो रही थी, जार सिर्फ रिच को कंसल्ट करता था, उसकी पार्टनर अच्छी नहीं थी। फिर आप बताओगे वर्कर्स वर नॉट हैप्पी क्योंकि वर्कर्स की कंडीशन पुअर थी, सोशलिज्म स्प्रेड हो रहा था, पीपल वर इन द फेवर ऑफ सोशलिज्म, तो ये सब आप रीजंस बताते जाओगे, ठीक है। फिर आप एंड में ये अगर पॉइंट नहीं ना लिखोगे तो नंबर कटेंगे कि देयर वाज स्ट्राइक इन 50 फैक्ट्रीज, और वो सारा आप लिखने के बाद आप कहोगे कि ड्यू टू दीज रीजंस ज़ारिस्ट ऑटोक्रेसी, बिकॉज वर्कर्स एंड स्ट्राइकिंग, जो स्ट्राइकिंग वर्कर्स एंड सोल्जर्स जो जिन्होंने हैंड ज्वाइन किए थे, दे वेंट टू सी ज़ार एंड एडवाइज्ड हिम टू गिव अप हिज थ्रोन। तो जैसे ही ज़ार ने अपना थ्रोन छोड़ा ज़ारिस्ट ऑटोक्रेसी कोलैप्स्ड। तो आपका ये क्वेश्चन अगर आए तो आपने इस वे से लिखना है, या फिर आपको आ सकता है क्वेश्चन व्हाई ज़ार बिकेम अनपॉपुलर ड्यूरिंग द फर्स्ट वर्ल्ड वार। तो इसमें आप सारा फर्स्ट वर्ल्ड वार वाले ही पॉइंट्स लिखोगे, फोर्स रिक्रूटमेंट, शॉर्टेज ऑफ फूड ग्रेन्स, और साथ में इंडस्ट्री शट डाउन, डेवलपमेंट स्टॉप्ड, तो नॉट कंडीशन, रशिया वॉज नॉट इन कंडीशन टू टेक पार्ट क्योंकि उसके पास मॉडर्न वेपन्स नहीं थे। ये तो हो गया व्हाई ज़ार बिकेम अनपॉपुलर ड्यूरिंग द फर्स्ट वर्ल्ड वार। अगर आपको आता है हाउ ज़ारिस्ट ऑटोक्रेसी कोलैप्स्ड, तो आपको ये सारे कॉजेज बता के, आपको डिटेल में नहीं लिखने कॉजेज यहाँ पे क्योंकि वो तो बन जाता है 1917 फेब के रिवोल्ट के कॉजेज, पर मैं क्वेश्चन पूछ रही हूँ व्हाई ज़ारिस्ट ऑटोक्रेसी कोलैप्स्ड। तो आप जो भी आपको लगता है कि जिसके कारण ज़ार का रूल खत्म हुआ, वो पॉइंट सारे उसके अनपॉपुलरिटी वाले इकट्ठे बना दो पॉइंट्स कि क्यों उसका रूल अच्छा नहीं लगा लोगों को, वो सारे पॉइंट्स लिखने के बाद आप कितने भी पॉइंट्स बना सकते हो। फिर आप मेन 50 फैक्ट्रीज वाला लिखोगे इसमें, क्योंकि आपको ये पॉइंट बताना है कि वर्कर्स एंड स्ट्राइकिंग वर्कर्स एंड सोल्जर्स जिन्होंने उनके साथ हैंड ज्वाइन किए थे, दे वेंट टू सी ज़ार एट पेट्रोग्राड सोवियत वेयर डूमा मेट एंड एडवाइज ज़ार टू गिव अप हिज थ्रोन। ज़ार गिव अप हिज थ्रोन क्योंकि उसको लग रहा था कि उसके उससे अब कुछ भी हैंडल नहीं होना क्योंकि सब लोग उसके अगेंस्ट हो चुके थे, तो दैट्स व्हाई ही गिव अप हिज थ्रोन, उसने अपना थ्रोन छोड़ दिया विद दिस ज़ारिस्ट ऑटोक्रेसी कोलैप्स्ड। अब ज़ार का रूल खत्म, अब रशिया में कौन आया, प्रिंस्की, प्रोविंशियल गवर्नमेंट वाज सेट अप इन रशिया, ऑटोक्रेटिक रूल केम टू एन एंड। अब ज़ार का रूल खत्म हुआ तो रशिया में मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो थी वो तो खत्म होगी, अब प्रोविंशियल गवर्नमेंट, फर्स्ट प्रोविंशियल गवर्नमेंट वाज सेट अप इन रशिया अंडर क्रेंस्की, क्रेंस्की के अंडर फर्स्ट प्रोविंशियल गवर्नमेंट सेटअप हुई। क्रेंस्की कहीं ना कहीं ज़ार का ही सपोर्टर था और क्रेंस्की वाज द लीडर ऑफ मेंशेविक्स इन दोज डेज। You know it very well, in Russia there were two types of people, Bolsheviks and Mensheviks. Bolsheviks जो थे वो डूमा की फेवर में रहते थे, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चाहते थे, whereas Mensheviks वो नहीं चाहते थे। Bolsheviks जो थे वर्कर्स की कंडीशन, peasants की conditions इम्प्रूव करना चाहते थे, whereas Mensheviks ये चाहते थे पावर्स रिच के हैंड में रहे, कैपिटलिज्म की फेवर में थे, whereas Bolsheviks सोशलिज्म की फेवर में थे। Mensheviks they were in the favor of capitalism क्योंकि वो सब कैपिटलिस्ट ही थे, वो लैंडलॉर्ड्स, मनी लैंडर्स सब थे, वो क्यों चाहेंगे उनकी लैंड पुअर में बट जाए। बोल्शेविक्स चाहते थे रिच की लैंड पुअर में बट जाए। आप ये पॉइंट्स बनाते जाओगे डिफरेंशिएट अगर आता है तो आपको। फिर आप ये भी कह सकते हो कि बोल्शेविक्स पावर में आए थे वेयर एज मेंशेविक्स रशिया में कोलैप्स्ड हो गए थे, क्योंकि आगे जाके अब ज़ार का रूल खत्म हुआ है तो कौन पावर में आएगा, बोल्शेविक, लेनिन पावर में आएगा आफ्टर क्रेंस्की, लेनिन ने आना, तो स्टालिन। तो आप ये बता सकते हो कि बोल्शेविक्स पावर में आए वेयर एज उधर आप कह सकते हो कि मेंशेविक्स कोलैप्स्ड हो गए, इधर आप कह सकते हो इनका लीडर लेनिन, उधर आप कह सकते हो इनका लीडर उन दिनों क्रेंस्की था, ठीक है। तो इस वे से आप बता सकते हो बोल्शेविक्स मेंशेविक्स। नेक्स्ट अगर यहाँ पे आप लिख रहे हो कि बोल्शेविक्स एंड क्रेंस्की का, क्रेंस्की का आप बताओगे कि उन दिनों ही वॉज लीडर ऑफ मेंशेविक्स, तो क्रेंस्की की गवर्नमेंट आते ही अनपॉपुलर हुई। ऐसा क्या किया क्रेंस्की ने, फर्स्ट ऑफ ऑल तो लोग चाहते थे टू कम क्विट द फर्स्ट वर्ल्ड वार, फर्स्ट वर्ल्ड वार से उन्हें बहुत लॉस हो रहे थे, पीपल वांटेड टू क्विट दिस वार,
तो क्रेंस्की डिड नथिंग, उसने ऐसा कुछ नहीं किया, डिडंट टू क्रश पीपल आउट ऑफ द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। तो लोगों की फर्स्ट, उसने तो पहले लोगों की डिमांड्स ही पूरी नहीं की। ही डिडंट गिव राइट्स टू नॉन रशियंस, तो नॉन रशियंस को फोर्स किया जाता था टू स्पीक रशियन लैंग्वेज एंड फॉलो रशियन कल्चर। फॉर देम रशिया बिकेम प्रिजन ऑफ नेशन। तो इसलिए रशियंस, नॉन रशियंस भी क्रेंस्की से खुश नहीं थे, लोग सारे लोग खुश नहीं थे, बिकॉज ही डिडंट टुक रशिया आउट ऑफ द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड ही डिडंट गिव राइट्स टू नॉन रशियंस। फिर आप ये भी बता सकते हो कि उसने लैंड जो थी वो पुअर में कहीं ना कहीं डिस्ट्रीब्यूट नहीं की थी, बिकॉज पुअर पीपल इन दोज डेज वॉन्टेड दैट लैंड ऑफ रिच लैंडलॉर्ड शुड बी डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग देम। तो क्रेंस्की ने ऐसा कुछ भी नहीं किया, डिड नथिंग फॉर द डेवलपमेंट ऑफ रशिया। एंड ऑन द अदर हैंड जो मेन रीजन बना क्रेंस्की की अनपॉपुलैरिटी का, दैट वॉज पॉपुलैरिटी ऑफ लेनिन। क्योंकि कोई तो पॉपुलर हो रहा होगा ना, तभी अनपॉपुलर हो रहा था। लेनिन वॉज बिकमिंग पॉपुलर एंड दिस बिकेम द मेन रीजन फॉर द अनपॉपुलैरिटी ऑफ क्रेंस्की। अब लेनिन जो था वो उन दिनों जब क्रेंस्की पावर में आया, तो लेनिन वॉज सेंट टू एन एग्जाइल इन फेब्रुअरी मंथ टू स्विट्जरलैंड। तो लेनिन केम बैक टू रशिया इन अप्रैल। अप्रैल में जब वापस आया ना, तो ही मेड सम प्रोमिसेस विद द पीपल ऑफ रशिया। ही इंट्रोड्यूस्ड हिज थीसिस, जिसको हम कहते हैं लेनिन थीसिस या फिर अप्रैल थीसिस। अब ऐसे क्या प्रोमिसेस लेनिन ने किए कि पीपल लाइक्ड हिम एंड स्टार्टेड डिसलाइकिंग क्रेंस्की। क्रेंस्की के तो आपको पता ही है उसकी डिसलाइकिंग के कौन से रीजन थे, रशिया को फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से बाहर नहीं किया, एंड ही डिडंट गिव राइट्स टू नॉन रशियंस, एंड ही डिडंट डिस्ट्रीब्यूट लैंड ऑफ रिच पीपल अमंग द पुअर पीजेंट्स। उसने ऐसा कुछ नहीं किया था। तो लेनिन के प्रोमिसेस क्या थे? लेनिन ने फर्स्ट प्रोमिस किया that if he would come in power, he would took Russia out of the first world war. देखो कितना अच्छा promise कि अगर वो power में आता है, यही कहना था ना, क्योंकि because he was not in power in those days. He said that if he would come in power, he would took Russia out of the first world war. फिर उसने कहा कि he would nationalize the banks. He would redistribute land of poor rich peasants among the poor peasants. अब ये सारी बातें किसको अच्छी लगी? लोगों को। पीपल बिकेम फॉलोअर ऑफ लेनिन एंड क्रेंस्की वॉज बिकमिंग अनपॉपुलर, ही वॉज नॉट लाइक बाय द पीपल ऑफ रशिया। सो देयर वर क्लैशेस, अभी तो क्रेंस्की ही पावर में है, तो देयर वर क्लैशेस बिटवीन। अब लेनिन बोल्शेविक्स का लीडर था, तो बोल्शेविक्स एंड आपको क्योंकि क्रेंस्की उन दिनों प्रोविंशियल गवर्नमेंट लेके आया था, तो आप क्लैशेस किस में बताओगे? बोल्शेविक्स एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट। There were clashes between Bolsheviks and provincial government. दोनों में ही clashes हुए। अब ये जो clashes थे, इन clashes में violence भी हुई। Bolsheviks ने क्या क्या किया? इन्होंने एक revolutionary party बनाई under Leon Trotsky, LEON, Leon Trotsky के under बनी revolutionary party, and Bolsheviks declared that they would attack Winter Palace. But date, they didn't declare the date नहीं बताई इन्होंने, कहा हम secret रखेंगे। And जो provincial government थी ना, they attacked the newspaper buildings of Bolsheviks and they started arresting Bolsheviks। इन्होंने Bolsheviks को arrest करना शुरू कर दिया, because they were in power in those days। तो इस वजह से clashes बढ़ते गए, there was violence, violence हो गई। तो all the situation was handled by Lenin। सब कुछ जो कंट्रोल किया, दैट वाज हैंडल्ड बाय लेनिन। तो लेनिन केम टू पावर इन रशिया एंड क्रेंस्की गवर्नमेंट फेल्ड। अब क्रेंस्की की गवर्नमेंट फेल हुई एंड लेनिन केम टू पावर। अब जैसे ही लेनिन पावर में आया, ही डिसाइडेड टू इंट्रोड्यूस हिज रिफॉर्म्स। जो जो उसने प्रोमिसेस किए थे, ही डिसाइडेड टू फुलफिल। तो उसने वो सारे रिफॉर्म्स किए जो उसने प्रोमिसेस किए थे। अब पेपर में क्वेश्चन आपको आ जाए, इम्पैक्ट ऑफ रेवोल्यूशन ऑफ 1917 अक्टूबर, अक्टूबर रिवोल्ट के इम्पैक्ट बताओ, ठीक है? तो यही है। अगर आपको आए कि रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस्ड बाय बोल्शेविक्स, सेम। अगर आपको आए रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस्ड बाय लेनिन, सेम। अगर आपको आए चेंजेस इंट्रोड्यूस्ड बाय बोल्शेविक्स या लेनिन, अब भी सेम। रिफॉर्म्स को चेंजेस लिख देते हैं,
चाहे वो बोल्शेविक्स के हैं चाहे वो लेनिन के, आंसर इज सेम. इम्पैक्ट ऑफ रेवोल्यूशन 1917 अक्टूबर, तब भी आंसर सेम. मीन्स 5 क्वेश्चंस, आंसर एक. ठीक है, तो आपको वहां पे समझना है कि आंसर यही है जो मैं अभी बोलूंगी आपको. आपने 3 प्रोमिसेस लेनिन के किया. सबसे पहले तो आप उन्हीं को लिख दो कि लेनिन ने सही टुक रशिया आउट ऑफ द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. यही उसके चेंजेस थे, यही उसके रिफॉर्म्स थे. ही टुक रशिया आउट ऑफ द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. देन ही नेशनलाइज द बैंक्स. आप पॉइंट्स बनाते जाना. ही डिस्ट्रीब्यूट लैंड ऑफ रिच पीजेंट्स अमंग पुअर पीजेंट्स. अंडर बोल्शेविक्स लैंड बिकेम द प्रॉपर्टी ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट. लेनिन डिक्लेयर्ड ऑल द पार्टीज इन रशिया इलीगल. रशिया बिकेम ओनली वन पार्टी स्टेट, दैट वॉज बोल्शेविक्स. रशिया कम्युनिस्ट कंट्री बन गई. ठीक है, तो ये सारा आप इस वे से बताओगे. अक्टूबर चेंजेस आपको मैंने 5 क्वेश्चंस बोले हैं, 5 क्वेश्चंस, बट आंसर इज सेम. ठीक है, तो आपको इन 5 क्वेश्चंस को लिख लेना है अपने पास, ताकि आप पेपर में कंफ्यूज ना होना. कोई भी क्वेश्चन देके उन्होंने पूछ लेना है, बट आंसर इज सेम.